الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم حق الولد على الوالد ثلاث أشياء أن يحسن اسمه ويعلمه الكتاب إذا أقل ويزوجه إذا أدرك أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیوں ہم سب کو پتا ہے کہ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے جس طرح اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے اس طرح اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امانت ہے نعمت پر شکر کرنا فرض ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نعمتوں کا شکر گزار بنتا ہے تو اللہ پاک نعمت کو چمکاتے ہیں اللہ پاک نعمت کو بڑھاتے بھی ہے نعمت کو چمکاتے بھی ہے نعمت کو باقی بھی رکھتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم کہ اولاد کی نعمت ان لوگوں سے پوچھو جو جوانی گزارتے گزارتے بڑھاپے کے اندر آ چکے ہیں لیکن اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اولاد کا ہونا جس طرح اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے یہ اولاد کی تربیت کرنا یہ ماں باپ کی بڑی ذمہ داری ہے کل قیامت کے میدان میں ہر ایک ماں باپ سے اپنے اولاد کی ذمہ داری کے بارے میں سوال ہوگا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور ہر ایک انسان کو اپنی رعیت کے بارے میں اپنے ماتحتوں کے بارے میں اپنی اولاد کے بارے میں اپنے قبیلے کے بارے میں اپنے کنبے کے بارے میں ان کے دین کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سوار ہوگا قرآن کریم کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ذمہ داری ایمان والوں کو دیتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا یہ ایمان والوں اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ جہنم کی اہل سے مراد صرف بال بچے نہیں ہیں اہل سے مراد اولاد تو سب سے بڑی ذمہ داری اولاد کی ہے اولاد کے ساتھ اپنے انڈر میں اپنے ماتحت میں جتنے لوگ رہتے ہیں اپنے قبیلے والے اور اپنے دوست اپنے پڑوس پڑوس اور جن لوگوں پر اپنی چلتی ہے ان تمام کی ذمہ داری ہماری ہے کہ خود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے پابند بنو اور دنیا کے انسانوں کو دین کے پابند بنو خود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے بچو اور اپنی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے بچاؤ اس اولاد کی تربیت کی ذمہ داری ماں باپ کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماں باپ پر اس کے اولاد کے کچھ حقوق ہیں پہلا حق تو یہ بتایا کہ جب بچہ پیدا ہو جاوے تو ماں باپ اپنے بچے کا اچھا نام رکھیں ابھی تو مہینہ مہینہ ہوتا ہے بچے کا نام نہیں ہوتا مہینہ مہینہ کہ پورا مہینہ پورا ہو چکا کہ بچے کا نام جب بھی بچے کا کوئی نام نہیں رکھا اور نام منگواتے یوٹیوب پر نام دیکھتے ہیں ہر ایک حدیث پاک میں ہے اچھے نام رکھو کہ نام کے معنوں کا اثر اس کی زندگی پر پڑتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو دو نام بہت پسند ہیں عبداللہ اور عبدالرحمن انبیاء علیہ السلام کے نام رکھو میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑا نبی کون ہوگا آپ نے اپنے بچوں کے کیا نام رکھے اپنے بچیوں کے کیا نام رکھے ہمارے سامنے ہیں اپنی بچیوں کے وہی نام پسند کرے جو میرے محبوب نے اپنے اولاد کے لیے پسند کیے اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی جب کوئی انسان اسلام قبول کرتا اور اسلام کے قبول کرنے کے بعد اس کا معنی اس کا نام پوچھتے تھے اگر اس کا نام کا معنی اگر غلط ہوتا تھا تو آپ اس کے نام کو تبدیل کرتے تھے یہ ذمہ داری ماں باپ کی ہے کہ اپنے اولاد کا اچھا نام رکھے نمبر دو کی ذمہ داری ہے وَيُعَلِّمَهُ الْكِتَابَ إِذَا عَقَلَ اپنی اولادوں کو دین کی تعلیم دینا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے اپنے اولاد کو دینی تعلیم سے آراستہ کرے ایمانی تربیت کرے
दीनी तरबियत करें, अखलाकी तरबियत करें, ताकि हमारी औलाद माशरे में नेक बन के उभरे और सोसाइटी वाले माशरे वाले हमारी औलाद का हमारी औलाद को नेक नाम से पुकारें। ये किसका बेटा है? बेटे की इज्जत पर बाप की इज्जत होती है, बाप की इज्जत पर बेटे की इज्जत नहीं होती। वे किसका बेटा है? मसला उसका कैरेक्टर देखो, उसका कल्चर देखो, उसकी जिंदगी देखो। बेटा तो किसका बेटा है? तो बेटे के अखलाक को देखकर माँ बाप की इज्जत का मकाम सोसाइटी में बढ़ जाता है, माशरे में बढ़ जाता है। अपने औलाद को तालीम से आरास्ता करना, और तालीम एक ऐसी चीज है जिसे इंसान का दिल संवरता है, इंसान के दिल में चैन सुकून आता है, इंसान खुशगवार जिंदगी गुजार सकता है और इंसान अल्लाह तबारक व तआला का करीब हो सकता है। हर वो तालीम अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है जिस तालीम से उसका जात का भी नफा हो और उम्मत का भी नफा हो। इसी को अल्लाह ने कुरान करीम में कहा है, जो कुरान करीम की सबसे पहली जो वही है, सबसे पहली वही जो गार हिरा में जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम पर जिब्रील अमीन जिस वही को लेकर आए वो वही के कलीमा दिए थे, इक्रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक। ए मेरे नबी आप पढ़िए। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को हमेशा पढ़ना देखना चाहते हैं। पढ़िए, तालीम हासिल कीजिए। लेकिन इसमें एक नुक्ता है, ऐसे उलूम पढ़िए जिसका ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के नाम के साथ, अपने रब के नाम से पढ़िए। ये तालीम की बरकत से तुम्हारा रिश्ता अल्लाह से मजबूत हो जाए, तुम्हारे दिलों का यकीन अल्लाह की जात पर आ जाए, तुम्हारे अखलाक तुम्हारे किरदार बुलंद हो जाए। ऐसे उलूम पढ़े कि तुम्हारा रब का रिश्ता बंदे के साथ मुकम्मल जुड़ जाए। ये अल्लाह तबारक व तआला को महबूब है, इसलिए हमारी औलाद को असली तालीम भी देना है और दीनी तालीम भी देना है, दोनों की जरूरत है। असली तालीम देना, स्कूल की तालीम देना आज के जमाने की बड़ी अहम तरीन जरूरत है कि अपनी औलाद को असली तालीम दो। लेकिन असली तालीम के देने के अंदर औलाद का नुकसान होता हो, औलाद का यह नुकसान होता हो कि ऐसी स्कूलें तालीम न हो कि जिन स्कूलों के अंदर इस्लाम के खिलाफ तालीम दी जाती हो वह अपने बच्चों को पढ़ाना बेगैरती है, ईमान की गैरत के खिलाफ है। औलाद की तरबियत के बारे में शरीयत ने बहुत बड़ी रहबरी फरमाई है। जो हजरत हिस्ट्री से वो तारीख से वाकिफ हैं कि खुलफाए राशिदीन के बाद जिसकी हुकूमत आई है बनू उमैया की हुकूमत हिंदुस्तान में थी, वह पूरे आलम में थे। बनू उमैया खालिद बिन वलीद बनू उमैया है, अमीर मुआविया बनू उमैया है, बड़े बड़े बादशाह बनू उमैया के बाद में गुजरे हैं। लेकिन जब उनकी जिंदगियों से अल्लाह ताला का ताल्लुक खत्म हो चुका तो बाद के अंदर जो आई हुकूमत बनू अब्बास की आई और बनू अब्बास हाकिम बने। अब बनू अब्बास हाकिम बनने के बाद बनू उमैया की कमर को तोड़ दिया, खत्म कर दिया, और उसका बनू अब्बास का जो पहला बादशाह था अबुल अब्बास सफ्फा, ये पहला बादशाह गुजरा है। सफ्फा उसको इसलिए कहा जाता है कि वो बड़ा जालिम था, उसने बनू उमैया पर बड़ा जुल्म किया, यहां तक कि जिन लोगों को पकड़ पकड़ के जेलों के हवाले कर दिया ताकि हमारी हुकूमत का कोई मुकाबला ना करे। और बनू उमैया के हजारों की तादाद में अफराद जेलों में रहे। जब बनू अब्बास से समझ लिया कि हमारी हुकूमत मजबूत हो चुकी है, अब अगर ये लोग जेलों से रहा भी हो जाएंगे तो हमारी हुकूमत को चैलेंज करने वाला कोई नहीं रहेगा, तब जाकर बनू अब्बास को जेल से रहाई मिली। जब उनको जेल से रहाई मिली तो सबसे पहले उनको सवाल किया गया कि तुम्हारी जेल में तुम्हारा वक्त कैसे गुजरा और तुमको किस चीज का सदमा हुआ। अहले तारीख ने लिखा है उनमें से किसी ने यह नहीं कहा कि हमारी हुकूमत खत्म हो चुकी, हमारी हुकूमत का तख्ता पलट चुका, इसका हमें सदमा है। हालांकि बड़ी हुकूमत टूटी थी लेकिन सबकी जबान पर एक ही जुमला था कि हम 20 साल 25 साल जो हम जेल में रहे तो जेल में रहने की वजह से हम अपनी औलाद से दूर रहें और अपनी औलाद की हमने दीनी तरबियत न की, इसका हमें बहुत गम है, इसके अलावा हुकूमत के जाने का कोई गम नहीं है कि औलाद की हम तरबियत दीनी तरबियत ना कर सके।
औलाद की दीनी तरबियत करना यह माँ बाप की जिम्मेदारी है। हमारे हिंदुस्तान में हज़रत अली बिन अदी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में यूपी की हुकूमत ने कायदा किया था कि हिंदुओं के यहां गैरों के एक देवी होती है, देवी इल्म की देवी, जिसको आज की जबान में संस्कृति देवी कहते हैं। आप कॉलेजेस में जाओगे, स्कूलों में जाओगे, यूनिवर्सिटीज में जाओगे तो उनकी तस्वीरें आपको मिलेगी। आजकल तो टेबल पर और दीवारों पर तस्वीरें बनी हुई है और स्कूलों में एंटर होने वाले स्टूडेंट उनके सामने हाथ जोड़ते हैं कि अब उनको हाथ जोड़ेंगे तो हमारे इल्म में ताजगी आएगी और हमारे नॉलेज में तरक्की होगी और हम एग्जाम में कामयाब हो जाएंगे। और जहां मुसलमानों की तादाद कम है जिन जिन देहातों में, तो मुसलमानों के बच्चे भी वहां हाथ जोड़ते थे। तो बाकायदा हुकूमत ने इसका इरादा किया कि दुनिया की तमाम स्कूलों में तमाम पढ़ने वाले तलबा को एक कानून लागू कर दिया जाए कि जब भी वो स्कूल के अंदर दाखिल होवे तो इस सरस्वती देवी के सामने अपने हाथों को जोड़कर अपनी क्लास में बैठे। हमारे उलमा बेदार हुए। मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान के बहुत बड़े उलमा में जिनका शुमार है, जिनके सामने अरब और अजम आजिज थे। जब अरब के सब अरब का सफर करते तो अरब के बड़े बड़े उलमा और अरब के बड़े बड़े स्कॉलर्स वह उनके सामने खड़े हो जाते थे। इतना उनकी इज्जत दुनिया में थी, इल्म की बुनियाद पर थी। इल्म भी था, तकवा भी था, बुजुर्गी भी थी, दीनों दुनिया दोनों को जानते थे। तो मौलाना अली बिन नदवी ने इस वक्त बाकायदा हुकूमत को चैलेंज किया, अगर तुमने इस कानून को अगर तुमने लागू किया तो मैं मुसलमानों से अपील करता हूं कि मुसलमान ऐसे दरसगाहों में और ऐसे स्कूलों में अपने बच्चे को निकाल दें, ऐसी तालीम की हमारे बच्चों को कोई जरूरत नहीं है। अपने बच्चों को असली तालीम देना जमाने की बड़ी अहम जरूरत है। जमाने की बड़ी अहम तरीन जरूरत है असली तालीम देना। अब देवेंगे इसे हर जगह पर, बल्कि मुस्तकिल अभी फिलहाल ऐसा निजाम बन चुका है, मुस्तकबिल में बिल पास हो चुका है और हुकूमत जो बिल पास करती है हम कितना भी शोर कर दे और कितना भी गलगला मचा दे वो बिल पास होकर ही रहता है। ऐसा मुस्तकिल निसाब तालीम उनका बन चुका है जहां शिर्क के सिवा कोई बात नहीं है। और ये मुस्तकबिल में तमाम बड़ी बड़ी स्कूलों में निजाम तालीम शुरू होने वाला है और इस तालीम पर किसी को कोई खतरा नहीं, सब खुशियां बजा रहे हैं, सब तालियां बजा रहे हैं। अगर किसी को खौफ है तो सिर्फ मुसलमानों को खौफ है कि अपने बच्चों के अकीदे का क्या होगा। और मकसद उसका नाम, निसाब का नाम को हिंदुइज्म नहीं रखा, हिंदू कल्चर नहीं रखा, बल्कि उसका नाम रखा है इंडियन कल्चर, ताकि दुनिया के इंसानों को पता चले जिसको हमारे मुल्क में रहना हो उसको इंडियन कल्चर के साथ जिंदगी गुजारनी पड़ेगी। और हमारे स्कूलों में, हमारे कॉलेजेस में जो जो तालीम का निजाम है इस तालीम को तुमको फॉलो करना पड़ेगा। और ये पूरा प्लानिंग से तैयार हो चुका है कि मुसलमानों का सबसे बड़ा अकीदा एक अल्लाह को मानना, जो हमारा ईमान है, हमारा नजरिया है, हमारी तौहीद है और हमारा अल्लाह ताला से जो खूनी, अल्लाह तबारक व ताला से जो हमारा ईमानी रिश्ता है, उस अल्लाह तबारक व ताला के इनकार करने वाले बन जाए। अभी कुछ दिन पहले हमारी जमात कैनाल के हलके में चल रही थी तो दो तीन स्टूडेंट्स की हम मुलाकात में गए। तो एक स्टूडेंट अच्छा पढ़ा लिखा बच्चा था, जब उसकी मुलाकात में गए तो कि मैं अल्लाह को मानता ही नहीं हूं, मुसलमान का बच्चा कि मैं अल्लाह को नहीं मानता, मैं भी तो अल्लाह को नहीं मानता, इसने सूरज को पैदा किया कि चांद को पैदा किया, क्यों तो ऐसे ही चल रहा कि अल्लाह कोई नहीं है। तो खतरा हुआ मुसलमान का बच्चा, उसके अब्बू मुसलमान है, यूपी का था, उसके अम्मी मुसलमान है और बच्चा अल्लाह ही को नहीं मानता तो उसका ईमान कहां रहा। फिर पता चला कि वो यूट्यूब पर ऐसे ऑप्शन आते हैं जिनको देखकर जहां मुसलमानों को नास्तिक बनाया जाता है और ईमान खिलाफ उनके सामने पूरी पूरी बातें अल्लाह के खिलाफ कही जाती हैं, उसको सुन सुन कर उसके दिल से अल्लाह की तौहीद का अकीदा खत्म हो चुका। अपने बच्चों की दीनी तरबियत करना हमारी जिम्मेदारी है कि हमारे बच्चे अल्लाह तबारक व तआला को पहचाने, अल्लाह के नबी को पहचाने, हमारे बच्चों के अखलाक रोशन हो, हमारे बच्चों की दीनी तरबियत हो। मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह इस सीरत के तारीख के बहुत बड़े आलिम थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पर हजरत ने हजारों किताबें अरबी के अंदर भी लिखी हैं, अंग्रेजी के अंदर भी लिखी हैं और उर्दू में उनकी बहुत सी किताबें मौजूद हैं।
उन्होंने उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की अपनी बीवियों की तरबियत का अंदाज दिखा है और 24 घंटे के मामूलात लिखे हैं कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम हमेशा आपके 24 घंटों का निजाम अलौकात बना हुआ था। अब असर से लेकर मगरीब तक आपकी जो मदीना मनोवरा में 9 बीवियां थी, आप 9 बीवियों के घर का चक्कर लगाते थे, उनकी खैरियत पूछते, उनकी खबरगिरी पूछते, उनके सामने जाकर दीन की मोटी मोटी बात करते, उनसे खैरखाई का मामला करते, उनसे मोहब्बत से पेश आते, मोहब्बत का इजहार करते। और मोहब्बत का इजहार करने के बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उनके कान पर हाथ रखते, कभी उनकी पीठ पर हाथ रखते, ताकि बीवियों को दिल में आवे कि नबी उनसे बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं। ये मेरे नबी का अंदाज था अपनी बीवियों से मिलने का। उनकी चारों के चारों बच्चियां भी साथ में जमा हो जाती थी। असर से लेकर मगरिब तक आपका हमेशा मामूल रहा, आप रोजाना अपने 9 बीवियों के पास चक्कर लगाते थे, उनके पास थोड़ी थोड़ी देर बैठते थे। फिर मगरिब की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मगरिब पढ़ते ही खाना तनावुल फरमाते, कभी खाना मिलता तो खाते, कभी खाना ना मिलता, बल्कि जिंदगी का अक्सर वक्त ऐसा गुजरा है कि मेरे नबी को कभी 2 टाइम खाना नहीं मिला, 2 वक्त खाना नहीं मिला। तो जिस बीवी के दर पर आपकी सोने की बारी होती थी, आप उस घर में सुकूनत इख्तियार करते थे, सारी बीवियां उस घर में जमा हो जाती थी और आपकी चारों बेटियां वहां जमा हो जाती थी और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम से मसाइल पूछती थी। अल्लाह के नबी, आज मदीना मुनव्वरा की औरतें हमारे घरों पर आई थी, उन्होंने ये मसला पूछा है, अपना जात का भी मसला पूछती थी और पूरे मदीना की औरतों के लेडीज के जो जो मसाइल हुआ करते थे, ये सारे मसाइल अल्लाह के नबी के सामने रखती थी। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उनको एक एक मसले का तफसीर के साथ जवाब दिया करते थे। अल्लाह के नबी की जिंदगी है। हम नबी की सीरत को पढ़े कि मेरे आका ने अपने बच्चों की कैसे तरबियत की, अपनी बेटियों की कैसे तरबियत की और अपनी बीवियों को दीनदार बनाने में मेरे नबी का कितना, मेरे नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की क्या मेहनत लगी है, इससे पता चलता है। और इशा की नमाज के बाद आपका जल्दी सोने का मामूल था, आप इशा की नमाज के बाद जल्दी सो जाते थे, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता था कि खानदान के लोग अल्लाह के नबी के पास आते थे अपने बच्चों की तरबियत की बातें लेकर। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी की बारी अपनी बीवी मैमुना के घर पर थी। हजरत अब्बास अल्लाह के नबी के चचा है, उनके बेटे अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं कि मुझे मेरे अब्बू ने यूं कहा, आज रात मुझे अपनी खाला के घर पर कयाम करना है और अल्लाह के नबी की जिंदगी देखनी है, आप रात को बिस्तर कैसे बिछाते हैं, आपका रात का तहज्जुद कैसे होता है, आप रात को नमाजें कैसी पढ़ते हैं, आप वुजू रात को कैसे करते हैं, आप रात को मिसवाक कितनी मर्तबा करते हैं, ताकि तो पूरी रात अल्लाह के नबी का मामूल देख, ताकि हमें अल्लाह के नबी जैसी रात गुजारने का मौका हमें भी मयसर आ जाए। खाला के घर पर इसलिए जाना होता था ताकि खालू की जिंदगी देखे। खालू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम थे, इसलिए मेरे आका की जो तहज्जुद की जो हदीस है ना, ज्यादातर हजरत आयशा से मरवी है और अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरवी है रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से, कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम तहज्जुद में कितनी रकातें पढ़ते थे। जब तक मैं और आप आइडियल अल्लाह के नबी के नबी को नहीं बनाएंगे, तभी तक हमारी कश्ती कभी किनारे पर नहीं पहुंचेगी, हर जगह पर ठोकरे खाना मुकद्दर बन जाएगा। इसके लिए उसकी आसान शक्ल क्या है कि हमारे बच्चे दीनी तालीम से आरास्ता हो, हमारे बच्चों की जिंदगी अच्छी बने, हमारे बच्चों के अखलाक और उनका ईमान और उनका उनके आमाल उनकी जिंदगी का मकसद बन जाए। उसके लिए सिर्फ 2 बातें जहन में आती हैं। सबसे पहले बुनियादी बात जो है, हमारे बच्चों के अकीदे को मजबूत करना हो, चाहे दुनिया वाले कितना भी तालीम का निजाम बना लें, लेकिन हमारे बच्चों की बुनियाद अगर ईमान मजबूत हो चुका तो उनके सामने मौजें भी समंदर की आएगी, समंदर की मौजों को टक्कर मारेंगे, उनके सामने पहाड़ बातिल के आएंगे, पहाड़ उनके सामने रेजा रेजा हो जाएंगे। लेकिन सबसे पहले जिन बातों पर हमें अमल करना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। सबसे पहली चीज, हम जगह जगह पर मकातिब का निजाम कायम करें, मकातिब का निजाम कायम करें। आज एक बिल्डर बिल्डिंग बनाता है लेकिन मस्जिद नहीं बनाता। आप यहां चारों तरफ देखो, बिल्डिंगों को देखो,
पूरी बिल्डिंग बनती है, अंदर बच्चों के खेलने के लिए पार्क बनता है, उसको पता है 300 मुसलमान यहाँ रहने के लिए आएंगे, उनके बच्चों की दिनी तालीम का नज्म क्या, उनके बच्चों की उन तमाम रहने वालों की नमाज की फिक्र क्या, ये जिम्मेदारी होती है। चलो बिल्डर ने फिक्र नहीं की, लेकिन रहने वालों को फिक्र करनी है कि अपनी औलाद की दिनी तालीम की जिम्मेदारी मेरी है, मेरे बच्चे को मैं कैसे पढ़ाऊं। मुनज्जम तरीके पर मकातिब कायम हो। गुजराती लोग, गुजराती ये दुनिया के जिस मुल्क में गए हैं गुजराती लोग, वो तीन चीजों को लेकर गए हैं। अल्लाह आपको अमेरिका का सफर करावे। अभी मैंने गुजस्ता डॉक्टर खरादी का फोन बताया था कि पहली मस्जिद में सारे मुफ्तियाने किराम, दूसरी मस्जिद में सारे मुफ्तियाने किराम, तीसरी पूरी सब पूरी हुफाज किराम की, और पूरी मस्जिद में तलबा तलबा मुफ्तियाने किराम भी है, डॉक्टर भी हैं, आलिम भी है, इंजीनियर भी हैं, आलिम भी है, लॉयर भी हैं। लॉयर उसकी जिंदगी देखो तो उलमा जैसी, डॉक्टर देखो तो उसकी जिंदगी उलमा जैसी। कि वहां गुजरात वाले वहां जाने के बाद सिर्फ बिजनेस को अपना मियाजार नहीं बनाया, वहां तीन चीजों को साथ में लेकर गए हैं। सबसे पहला वहां मस्जिदें बनाई और वहां जाकर मकतब का निजाम कायम किया अपने बच्चों के अकाइद को ठीक करने के लिए। हमारी गुजरात में भी जितने अच्छे अच्छे कॉलोनियां नहीं मिलेगी आपको, साउथ अफ्रीका में दारुम ज़करिया जितना बड़ा मदरसा बनाया है, दारुम ज़करिया में 48 मुल्कों के तलबा वहां पढ़ते, 48 मुल्कों के, बनाने वाला हमारा गुजराती है सूरत का। और शेख इब्राहिम वहां है, साउथ अफ्रीका में रहते हैं, पूरे अफ्रीका के मुल्कों का दौरा किया, तंजानिया का दौरा किया, केनिया का दौरा किया, क्या मलावी का किया, और जाम्बिया जिम्बाब्वे अफ्रीका के कारों का दौरा किया। वहां बिल्कुल तालीमी निजाम नहीं था, वहां मुसलमानों के बच्चे भूखे थे, उनको रहम आया, अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह तो मुझे रिस्क में बरकत फरमा, मैं जगह जगह पर मकातिब का निजाम कायम करना चाहता हूँ। 1100 मदारिस उन्होंने खोले, 1100 मदारिस। और आप अफ्रीका के जंगल में जाओगे ना वहां, तो वहां भी आपको वहां का अफ्रीका के कारों के बच्चे पढ़ते होंगे और पढ़ाने वाले उलमा होंगे। फिर सोचा कि अगर मैं 1100 मकातिब तो मैं खोल रहा हूं, लेकिन उनको संभाले का कौन, अगर मेरे घर के अफराद को अगर मैंने आलिम दीन नहीं बनाया, तो उन्होंने अपने घरों में 30 बच्चों को, चचा का लड़का, भाई का लड़का, यूं करके 30 बच्चों को आलिम दीन बनाया और उनको जिम्मेदारी दी। आपको कारोबार भी संभालना है, और कारोबार के संभालने के साथ साथ पूरे अफ्रीका का दौरा करके एक एक देहात में मुजाहदा करके वहां आपको एक एक दिन रहना है, उनका इम्तिहान लेना है, और बच्चों को भी सिखाए, वो पूरा का पूरा सुनना है, और मास्टर उनके बच्चे कर रहे हैं। जहां जहां गए मस्जिदें बनाई, मदरसे बनाए, अपना कोई मोहल्ला ऐसा न बचे जहां मकतब का निजाम कायम ना हो। शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह हमारे हिंदुस्तान के बहुत बड़े आलिम, 46 में हिंदुस्तान की आजादी पर बड़ी कुर्बानी दी है, और माल्टा की जेल में 6 साल जिंदगी गुजारी है, बहुत उनको तकलीफें दी गई। तो 6 साल की जेल में रहने के बाद जब बंबई के साहिल पर उतरे हैं, उनके इस्तकबाल में बड़े बड़े उलमा और हिंदुस्तान के बड़े बड़े साइंसदान और बड़े बड़े स्कॉलर्स लोग उनको जब इस्तकबाल में पहुंचे, आते तकरीर फरमाई, यूं फरमाया कि मैंने वह जेल की कोठरी में दो बातें सीखकर आया हूं, अगर मुसलमान अगर अपना मुस्तकबिल को ताबनाक बनाना चाहता है और अपने भविष्य को रोशन बनाना चाहता है, मैं सिर्फ दो बातें वहां जेल की कोठरी में दो सबक सीखकर आया हूं, अगर हम इन दोनों को मजबूती के साथ पकड़ लेंगे, दुनिया की कोई ताकत हमें हरा नहीं सकती। सबसे पहली बात बताई, आपस का इत्तेहाद, जर्रे हो तो जम जाओ सहरा नजर आओगे, कतरे हो तो मिल जाओ दरिया नजर आओगे। कि मुसलमानों का आपस का इत्तेहाद, भाई भाई के बन के जिंदगी गुजारे, इख्तिलाफ राय तो हर जगह होगा, लेकिन दिल हमारे जुड़े हुए हो, जब मुसलमानों की ताकत एक हो जाएगी, अल्लाह तबारक व तआला की ताकत के बाद सबसे बड़ी ताकत मुसलमानों का आपस में इत्तेहाद है। और दूसरी बात फरमाई कि जगह जगह पर मकातिब कायम किए जाए, शहरों में, देहातों में, जंगलों में, और जिन देहातों में मुसलमान का एक घर मौजूद है, वहां के बच्चों का अकीदा और बच्चों का ईमान बचाना मुसलमान की जिम्मेदारी है। कि वहां जाकर भी मकतब का निजाम कायम करें, उसके लिए तदबीरें करें कि किस तरीके पर वहां के रहने वाले बच्चे अल्लाह और अल्लाह के नबी को पहचानने वाले बन जाए। मकातिब का निजाम दुनिया में कायम हो, अपने घरों पर टूशन का माहौल मत बनाओ। आसानी
इल्म बगैर मुजाहदे के कभी जिंदगी में नहीं आएगा। इल्म का ताल्लुक मुजाहदे के साथ है। हमारा बच्चा घर से निकलेगा, हमारा बच्चा मदरसे में जाएगा और सारे बच्चों के माहौल में हमारा बच्चा पढ़ेगा, तब जाकर बच्चे को कुरान की हकीकत आएगी, अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में आएगी, इस्लामी कल्चर उसकी जिंदगी में आएगा और अल्लाह के नबी की प्यारी प्यारी सुन्नतें और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने का क्या तरीका है, वो सारा का सारा तरीका इस वक्त आएगा जबकि हमारे बच्चे मुजाहदों के साथ मदरसों में जाकर पढ़े। और जगह जगह पर मकातिब का निजाम कायम करें। आप सिर्फ अहमदाबाद का दौरा लगाओ, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लोग बहुत जगह पर मकातिब खुले हुए हैं। उलमाए किराम बड़ी मेहनत फरमाते हैं लेकिन कहते हैं 400 मस्जिद के अतराब में मुसलमानों के मकानात हैं लेकिन बच्चे 30 पढ़ने आते हैं, बच्चे 40 पढ़ने आते हैं, हर एक को स्कूल की फिक्र है। हमारे मदरसे में कितने बच्चे आते हैं? 0.8, 1000 में से 8 बच्चे सिर्फ मकतब में आ रहे हैं, बाकी सारे बच्चे स्कूलों के हवाले हैं। छोटे छोटे बच्चे, सिर्फ बड़े मदारिस में तो बच्चों की तादाद बहुत कम आ रही है। 0.8, 1000 में 8 बच्चे मकतब में आते हो तो बाकी बच्चों की जिंदगी का क्या होगा? हम सब की जिम्मेदारी है अपने मोहल्ले में बच्चों के बारे में फिक्रमंद रहें। चारों तरफ बातिल के बड़े खतरनाक नजर आ रहे हैं। अगर हमने अपने बच्चों के और मोहल्लों के, अगर हर एक इंसान अपने सिर्फ घर के बच्चे की फिक्र करे और मोहल्ले के बच्चों की फिक्र न की ना, अगर तुम बिल्डिंग में मौलाना को अपने घर पर पढ़ाने बुलाते हो तो अपने घर की खाली फिक्र क्यों करते हो? सारे बिल्डिंग वालों को जमा करो। जब बिल्डिंग का कोई मसला होता तुम सब जमा हो जाते हो, लाइट का मसला हुआ सब जमा हो गए, भाई किसी और का कोई प्रॉब्लम हुआ सब सारे के सारे जमा हो गए, तो मकतब पहले सारे के सारे जमा हो जाओ कि हम एक जगह पर हमारे सारे के सारे बच्चे यहां पढ़े, उसका कोई निजाम हमें सोचना चाहिए। फिर हमारे बच्चों का मुस्तकबिल कैसे बनेगा? हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह हमारे बहुत बड़े आलिम हैं, वो फरमाते हैं अल्लाह ने उनसे बड़े बड़े दीनी काम लिए हैं। वो फरमाते हैं मुझे किसी भी अमल पर अल्लाह ताला से मगफिरत की उम्मीद रही है लेकिन एक अमल पर तो मुझे अल्लाह की जात से मगफिरत की उम्मीद है कि अल्लाह ताला आखिरत में मुझे माफ कर देगा। हालांकि उन्होंने बड़े बड़े काम किए हैं जिनकी कब्र जन्नत के, जिनकी कब्र मक्का के कब्रस्तान जन्नतुल माला में है और अल्लाह ने बाहर उनसे बड़े बड़े दिन की खिदमत ली है। फरमाने हिंदुस्तान में जो मेरे मकातिब की जाल जो मैंने बिछाई है और मुसलमानों के बच्चे कुरान करीम को पढ़ते हैं, अल्लाह की जात से मुझे उम्मीद है अल्लाह इस अमल को कबूल करके अल्लाह मेरी मगफिरत कर देगा। इतना बड़ा मस्जिद में आने वाला मजमा, अपने बच्चों की इतनी तालीम की फिक्र करो। क्या हमें शर्म नहीं आती? हमारे छोटे छोटे बच्चे टाई लगाकर स्कूल के हवाले कर देते हैं। हमें ईसाइयों के तरीके पसंद हैं, यहूदियों के तरीके पसंद हैं। क्या मुझे और आपको अल्लाह के नबी का कल्चर पसंद नहीं है? मेरे आका सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को बनाने के लिए बड़ी कुर्बानी दी है और आपके इल्म से बड़े बड़े सहाबा बने, हलाल और हराम को जानने वाले मुआद बिन जबल बने, सबसे बड़े कारी उबै बिन काब बने, मदीने के सबसे बड़े फकीह अब्दुल मसूद बने। मेरे नबी की मेहनत से उलमा की फुकहा की जमात मदीना मुनव्वरा में तैयार हुई और उनकी बरकत से पूरे आलम में इल्म की शमा रोशन हुई और इल्म के मराकिज खुले। एक तो हमारा कब मकातिब का निजाम मजबूत हो, आदमी खर्च करने वाला बने। अच्छा, सिर्फ बच्चों तक मकतब महदूद नहीं है, हमारे बड़ी उम्र के लोग भी आपके मस्जिद में जाकर उलमा के सामने खुशामद करो, हमें कुरान पढ़ना है। इल्म का उलमा इमाम महमूद बदरी साहब फरमाते हैं मकतब का खुलना फर्ज ऐन है, मदारिस का खुलना मुस्तहब है। कि मकतब में बच्चों, अभी तो दीन का मसला नहीं है कि लोग नमाज पढ़ावे, लोग जकात पढ़ावे, मसला तो ईमान का है और आने वाले मुस्तकबिल में जो हालात लग रहे हैं बच्चों को ईमान से मुर्तद होने का खतरा है। अगर हमने अपने मकातिब को मजबूत न किया तो बच्चे हमारे हाथों से निकल जाएंगे। इसे जगह जगह पर मकातिब का निजाम कायम करो और मकाती के पीछे खर्च करने वाले बनो। और हमारा पूरा मजमा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन क्या माना होता है? अल्हम्दु तमाम तारीफ उस अल्लाह तबारक व तआला के लिए। आपने हाँ की जगह पर हाँ पड़ा छोटी हाँ, अल्हम्दु नमाज टूट गई, माना यह होगा तमाम फटे पुराने कपड़े अल्लाह के लिए। दोनों का इंग्लिश में एच आएगा, हा का भी और छोटी हा का भी। मैं आपको घर की पढ़ाई और मदरसे की पढ़ाई का फर्क समझा रहा हूं। اللهم صل على محمد माना होगा ये अल्लाह ताला तो पे नबी पर रहमत भेज,
सोच के साथ है, अगर कोई सीन पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, दोनों का इंग्लिश में एस आएगा लेकिन माना अरबी बदल जाता कि माना यह होगा नऊज़ु बिल्लाह तो अपने नबी पर तलवार खींच। सोल्ली की जगह सल्ली पढ़ दिया तो माना बदल गया। कलबुन के माना होता है डॉग कुत्ता, और कलबुन के माना होता है दिल, इंसान का हार्ट। अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं मा काने रजुल मिन कलबैन फी जौबी, अल्लाह ने किसी इंसान की बॉडी में दो दिल नहीं बनाए। अगर किसी ने यूं पढ़ा मा काने रजुल मिन कलबैन फी जौबी, अल्लाह माफ करे, अल्लाह ने किसी इंसान के दिल में दो कुत्ते नहीं बनाए। कौप का काफ हो गया तो दिल की जगह पर कुत्ता आ गया। यह अरबी जबान है, उसको सीखने के लिए उलमा के पास जाना पड़ेगा। हमारे बच्चों की भी हम फिक्र करें, और हमें कुरान करीम के सीखने की जरूरत है। हम बड़े लोग भी इशा की नमाज के बाद वक्त निकाल कर उलमा के पास जाकर, या जिन लोगों को अच्छा कुरान करीम याद है उनके पास कुरान हल्के कायम करें। अब अफ्रीका के इलाकों में, अरब के इलाकों में जाओगे तो आपको हर नमाज के बाद हल्के नजर आएंगे। हल्का अब्दुल्ला बिन मसूद, हल्का अब्दुल्ला बिन उमर, सहाबा के नाम से हल्के लगे हुए हैं। 60 साल के 70 साल के उम्र के लोग कुरान करीम को लेकर आकर कुरान करीम को सीख रहे हैं, और कुरान करीम के सीखते सीखते अल्लाह के प्यारे हो रहे हैं। एक तो हमारी जिम्मेदारी है मेरे भाई, मकाती का निजाम हमारा मजबूत हो जाए, और दूसरी बात है असरी तालीम। हम स्कूलें जगह जगह पर ऐसी स्कूलें कायम हम करें, स्कूल जैसे गुजस्ता सलमान ने तफसीर से आपके सारी बात कही थी, अब उसका इलाज है। हम अपने बच्चों को फिर कहाँ भेजेंगे? अल्लाह ने आपको माल दिया है, सरबत दी है, तो आप इस तरीके पर स्कूलें कायम करें ताकि मुसलमानों का कम से कम बच्चों का ईमान तो बच जाए, मुसलमानों का ईमान तो बच जाए, और हमारी तालीम का मियार भी अच्छा हो, स्कूल की तालीम का मियार भी हमारा अच्छा हो। अल्हम्दुलिल्लाह वहां हमारे बच्चे अगर इस्लामी स्कूलों में पढ़ेंगे, हमारे बच्चों के हिजाब का कोई मसला नहीं, हमारे बच्चों के अकायद का कोई मसला नहीं। और अभी जो निजाम तालीम जो कायम किया गया उनमें सबसे बड़ी चीज तो ही इस इंसान को शिर्क की तरफ लाने की मेहनत हो रही है। अल्लाह पाक मुझे और आपको हमारी हिफाजत फरमावे, अल्लाह हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाए। पाक हज़रात से गुजारिश है हमेशा मुतफक्किर रहे, 24 घंटे धंधे और कारोबार की फिक्र में मत लगो। बच्चे कारोबारी बनेंगे तो मरने के बाद कोई किसी को याद नहीं करेगा। औलाद को दीनदार बनाना जरूरी है। मेरा नबी ने फरमाया इंसान दुनिया से रुखसत हो जाता है अगर औलाद नेक होती है, औलाद दुनिया में जितने भी नेकी के काम करेगी उसके बाप को कब्र में उसका अजर मिलता रहेगा। एक छोटी सी बात करके, हमारी जमात केरला में काम कर रही, केरला में काम कर रही थी 2007 में, वहां एक बहुत बड़े इंसान का इंतकाल हो चुका। वहां के एमएलए थे, पहले रह चुके थे, और उनको हिंदू भी मुसलमान भी बहुत मानते थे। उनका लड़का वॉशिंगटन में बहुत बड़ा डॉक्टर था, दिमाग का। जब इंतकाल हुआ हम वही थे, उनका लड़का वहां फ्लाइट से जब वहां पहुंचा, जब नमाज जनाजा का वक्त हुआ तो लड़का कोने में खड़ा हो गया, बहुत बड़ा बदमा नमाज जनाजा में था। लड़के को कहा भाई आप नमाज जनाजा पढ़िए आप, तो उसने अपने अब्बा को उसी वक्त जोर से गाली बोली। तो लोगों ने आप क्या करते हैं सर, आप गाली बोलते अपने अब्बा को, कि मुझे आज अपनी जिंदगी पर अफसोस हो रहा है कि मेरे बाप ने मॉडर्न एजुकेशन बनाने के मुझे अमेरिका के हवाले किया, लेकिन मुझे अलिफ भी नहीं आता, मुझे बा भी नहीं आता, मैं कल कयामत के मैदान में अल्लाह के सामने क्या जवाब दूंगा। आज मेरा बाप मर रहा है, मैं उसका अकलौता बेटा हूं, लेकिन मुझे नमाज जनाजा पढ़ने का तरीके का पता नहीं है। इसे असली तालीम के साथ साथ मेरी तालीम दर है, माँ बाप की जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला हम तमाम को इन बातों पर लापर अमल करने की तौफीक अता फरमावे।